मैं प्रियंका इज डिस्क्राइबिंग द टॉपिक द पर्टोसिस। पर्टोसिस को हम वूपिंग कफ के नाम से भी जानते हैं और इसको हम काली खांसी भी बोल सकते हैं। ये मोस्टली बोर्डेटिला पर्टोसिस बैक्टीरिया की वजह से होता है और इस बैक्टीरिया के नेम के अकॉर्डिंग इसका नाम पर्टोसिस रखा गया है। इसके अंदर मोस्टली पेशेंट को सीवियर कफ के स्पेल्स आते हैं और जब भी वो ब्रीदिंग इन करता है यानी कि सांस लेता है उस टाइम पे वूपिंग साउंड का प्रोडक्शन वहाँ पे होता है। इसी नाम पे जब क्या वो ब्रीदिंग इन करता तो उस टाइम पे वूपिंग साउंड का प्रोडक्शन होता है, उसी के नाम पे इसको वूपिंग कफ के नाम से भी जाना जाता है। और इस खांसी को हम 100 डे कफ भी बोल सकते हैं। वूपिंग कफ को हम 100 डे कफ के नाम से भी जानते हैं। इसको 100 डे कफ के नाम से क्यों जानते हैं? क्योंकि ये वीक्स टू मंथ तक रहते हैं और अगर इसका ट्रीटमेंट नहीं होता है तो ये क्या उससे लॉन्ग भी चल सकती है। इसलिए जो चाइनीज इसको 100 डे कफ बोलते हैं क्योंकि ये लॉन्ग टाइम तक चलने वाली कफ है। अगर हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं तो पर्टोसिस एक हाईली कंटाजिनियस डिजीज है जो कि मोस्टली क्लासिकल स्पाज्म ऑफ अनकंट्रोलेबल कफिंग के कारण होती है। ये बहुत ही वायलेंट होती है और परसिस्ट रहती है। शार्पनेस यानी कि जब भी वहाँ पे कफ होती है तो वहाँ पे एक तरह से उसके जो थ्रोट एरिया वहाँ पे शार्पनेस उसको फील होती है और जब भी वो एयर को इनटेक करता है अपने इनसाइड ब्रीदिंग करता है तो उस टाइम पे वहाँ पे वूपिंग साउंड का प्रोडक्शन होता है जिसके नाम पे इसको वूपिंग कफ भी बोला जाता है। और यहाँ पे बैक्टीरिया वो कौन सा ब्रोडेटिला पर्टोसिस बैक्टीरिया इसके नाम पे इसको पर्टोसिस भी बोला गया है। उसके बाद है जो चिल्ड्रंस होते हैं मोस्टली 3 to 5 ईयर्स एज के जो चिल्ड्रंस होते हैं उनमें ये केसेस ज़्यादा देखने को मिलता है। यानी कि ये जो वूपिंग कफ होती है वो मेनली बच्चों में ज़्यादातर देखने को मिलती है और फीमेल्स के अंदर भी ज़्यादातर देखने को मिलती है। उसके बाद किसके कारण ये पर्टोसिस होती है? सबसे मेन जो बैक्टीरिया वो क्या ब्रोडेटिला पर्टोसिस एक ग्राम पॉजिटिव रोड शेप नॉन मोटाइल बैक्टीरिया है जो कि पर्टोसिस को कॉज करता है। और जो दूसरे एजेंट्स है वो क्या क्या है? ब्रोडेटिला पैरापर्टोसिस, हीमोफिलियस, हीमोलाइटिकस, एडिनोवायरस, ब्रोंकाई सेप्टिसिया। इन एजेंट्स की वजह से पर्टोसिस अकर होती है यानी कि वूपिंग कफ अकर होती है। यहाँ पे मैंने आपको ब्रोडेटिला पर्टोसिस का स्ट्रक्चर दिखा रखा है। ये बैक्टीरिया कुछ इस तरह का शो होता है अगर हम इसको माइक्रोस्कोप के द्वारा विजुलाइज करते हैं तो। उसके बाद इसका इंटूबेशन पीरियड कितना होता है? इसका इंटूबेशन पीरियड वैसे तो 7 to 10 डेज होता है इन्फेंट्स टू यंगर चिल्ड्रंस के अंदर। अगर इसका ट्रीटमेंट नहीं मिलता है तो ये मंथ से अबव भी चल सकती है और इसके कारण पेशेंट की डेथ तक भी हो सकती है। इसमें फर्स्टली तो क्या होता है जो माइल्ड रेस्पिरेटरी सिम्टम्स अकर होते हैं। जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होते हैं उसकी म्यूकस मेम्ब्रेन जो होती है उसमें अफेक्टेशन वहाँ पे अकर होती है और जो पेशेंट होता है उसको सिम्टम्स अकर होते हैं। माइल्ड कफ होती है, स्नीजिंग होती है और रनी नोज रहता है। ये फर्स्ट के कुछ डेज में ये अकर होते हैं। उसके बाद जो सिम्टम्स होते हैं वो सीवियर होते चले जाते हैं और इसलिए इसका एक इम्यूनाइजेशन शेड्यूल भी रखा गया है। जो इम्यूनाइजेशन शेड्यूल को कंप्लीट कर लेता है उसके अंदर कम चांसेस होते हैं कि उसको वूपिंग कफ या फिर पर्टोसिस हो सकता है। अगर जो इम्यूनाइजेशन शेड्यूल को पूरा नहीं करता तो उसके अंदर ज़्यादा चांसेस होते हैं कि उसको वूपिंग कफ हो सकती है। उसके बाद मोड ऑफ ट्रांसमिशन किस किस तरीके से ये बैक्टीरिया दूसरे जो हेल्दी पर्सन है उनके अंदर फैल सकता है। सबसे पहले तो अगर कोई अनहेल्दी पर्सन यानी कि इस पेशेंट के पर्टोसिस पेशेंट के कांटेक्ट में आता है और ये पेशेंट अगर वहाँ पे कोई स्नीजिंग कर देता है, कफ करता है, तो जो दूसरा पेशेंट होता है वो ड्रॉपलेट्स के द्वारा वो भी अफेक्टेड वहाँ पे हो सकता है। टीनी ड्रॉपलेट्स जो कि क्या इस जो यहाँ पे पेशेंट उसके माउथ से आती है और उसके नोज से और जो दूसरा पर्सन है वहाँ पे उसको इन्फेक्टेड कर देती हैं। या फिर क्या रेस्पिरेटरी एरोसोल्स यानी कि ड्रॉपलेट्स के द्वारा ही वहाँ पे जो दूसरा पर्सन होता है वो अफेक्ट होता है। और जब ये दोनों एक दूसरे के क्लोज कांटेक्ट में आते हैं यानी कि कोई एक पर्सन तो वहाँ पे हेल्दी है और कोई एक अनहेल्दी है और ये पर्सन जब इसके क्लोज कांटेक्ट में आते हैं तो उसको भी वहाँ पे वूपिंग कफ हो सकती है। इस तरह से ये मोस्टली किस कारण से सेपरेट आउट होती है? जब क्लोज कॉन्टैक्ट में होते हैं किसके? पेशेंट के। तो उसके द्वारा जो दूसरा वहाँ पे व्यक्ति होता है जो कि हेल्दी होता है उसको भी वूपिंग कफ हो सकती है क्योंकि ये स्नीजिंग और ड्रॉपलेट्स के द्वारा वहाँ पे सेपरेट आउट होती है। यहाँ पे मैंने आपको यही दिखा रखा है कि ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के कारण ये सेपरेट आउट होती है। उसके बाद है जो मोस्ट सीरियस कंडीशंस होते हैं
किस किस को ज़्यादा रिस्क फैक्टर होते हैं कि कौन कौन ज़्यादा इससे अफेक्टेड हो सकता है। एज ग्रुप यानी कि जो चिल्ड्रंस होते हैं, मोस्टली 3 to 5 ईयर्स के जो चिल्ड्रंस होते हैं, और न्यूबॉर्न्स और प्रेग्नेंट लेडीज, उनको मोस्टली ये रहता है कि वो इस डिजीज से वहाँ पे अफेक्टेड हो सकते हैं अगर वो इम्यूनाइजेशन शेड्यूल को कम्प्लीटली तरीके से नहीं लेते हैं। इसलिए उनके लिए इम्यूनाइजेशन शेड्यूल रखा गया है ताकि वो इस डिजीज से बच सके। और जो प्री स्कूलर चिल्ड्रंस होते हैं वो भी ज़्यादा अफेक्ट होते हैं इस डिजीज से, यानी कि वो भी मोर प्रोन होते हैं, उनको ज़्यादा चांसेज होते हैं कि उनको वूपिंग कफ या फिर पर्टुसिस काली खांसी हो सकती है। और जो फीमेल्स होती हैं, फीमेल्स की इम्यूनिटी लो होती देन मेल्स, इस कारण से उनके अंदर भी, फीमेल्स के अंदर भी पर्टुसिस होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। उसके बाद है इन्वायरमेंटल फैक्टर्स। जो पर्टुसिस होती है वो हमारी किसके द्वारा फैलती है, मेनली विंटर और स्प्रिंग सीजन के अंदर वो मोस्टली फैलती है। इन्वायरमेंटल फैक्टर के अंदर क्या देखते हैं हम कि जो पर्टुसिस होती है वो मोस्टली विंटर और स्प्रिंग सीजन के अंदर मोस्टली फैलती है, या फिर कहीं पे ओवर क्राउडिंग प्लेस में हम जाते हैं तो वहाँ पे भी ज़्यादा चांसेस होते हैं, क्योंकि वहाँ पे कोई पेशेंट हमें मिल सकता है जिसकी वजह से अगर वो वहाँ पे ड्रॉपलेट्स उसके मिल जाते हैं, किसी वजह से उसने स्नीजिंग की है, कफ की है, तो वो जो ड्रॉपलेट्स उसके वहाँ पे किसी एरिया पे हो सकते हैं, और ओवर क्राउडेड एरिया होने की वजह से हमें भी उस चीज़ का इन्फेक्शन वहाँ पे हो सकता है। या फिर वहाँ पे अपने हाइजीन्स को मेंटेन नहीं करके रखता है, लो सैनिटेशन एरिया है, तो उसके कारण भी पर्टुसिस हो सकता है के कारण भी। और अगर किसी की इम्यूनिटी लो है तो उसके कारण भी पर्टुसिस हो सकता है। और अगर कोई पीपल अपना इम्यूनाइजेशन शेड्यूल कंप्लीट नहीं करवाता, अपने बच्चों का इम्यूनाइजेशन शेड्यूल कंप्लीट नहीं करवाता, या फिर प्रेग्नेंट वुमेन इम्यूनाइजेशन नहीं करवाती है, तो उनको भी ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि वो इससे अफेक्टेड हो सकते हैं। उसके बाद है इसकी स्टेजेज, जो पर्टुसिस होती है उसकी 3 स्टेजेज होती है, फर्स्ट स्टेज, सेकंड एंड थर्ड, कैटरेटल स्टेज एंड प्रोक्सिमल एंड कोवेलेसेंट स्टेज। जो स्टेजेज है ये मैंने आपको यहाँ पे दिखा रखी, जो फर्स्ट स्टेज, मिडल स्टेज एंड लास्ट स्टेज। जो फर्स्ट स्टेज होती है उसका ड्यूरेशन 1 to 2 वीक्स होता है, और जो मिडल स्टेज होती है उसका यानी कि प्रोक्सिमल स्टेज होती है उसका ड्यूरेशन पीरियड नॉर्मली 1 to 6 वीक्स होता है, बट वो 10 वीक्स तक भी चल सकती है। और उसके बाद जो कोवेलेंट यानी कि रिकवरी स्टेज होती है, यानी कि ट्रीटमेंट उसको मिल रहा है, जो पेशेंट यहाँ पे उसको ट्रीटमेंट मिल रहा है, और ट्रीटमेंट के बाद ही उसकी रिकवरी स्टार्ट होती है। तो ये जब ट्रीटमेंट मिलना उसको स्टार्ट हो जाता है तो वो 2 to 3 वीक्स के अंदर उसको ट्रीटमेंट यानी कि रिकवरी स्टेज उसकी कंप्लीट हो जाती है। उसको क्या है, जो भी उसकी पर्टुसिस थी यानी कि वूपिंग कफ थी, उससे उसको ट्रीटमेंट मिल जाता है। इसमें मोस्टली जो सिम्टम्स होंगे वो क्या होंगे, उसको उसका रनी नोज होगा, स्नीजिंग होगी, और उसको लो ग्रेड फीवर होगा, और कफ होगी, माइल्ड होगी इसमें, ठीक है। और जो भी वहाँ पे उसके बाद क्या है, जो ये वाली स्टेज है प्रोक्सिमल स्टेज है, यानी कि सीवियर स्टेज जो है, ये क्या है हमारी सबसे सीवियर स्टेज होती है। ये स्टार्टिंग वाली स्टेज होती है और ये लास्ट स्टेज होती है, और ये सीवियर स्टेज होती है इन बिटवीन, ठीक है। इसके अंदर जो उसको साइन सिम्टम्स आएंगे वो क्या आएंगे, उसको बहुत ज़्यादा सीवियर कफ होगी, और उसको उसके साथ में उल्टियाँ भी हो सकती है, वॉमिटिंग भी हो सकती है, और जब भी वो सांस लेगा तो वहाँ पे वूपिंग साउंड्स का प्रोडक्शन होगा, साइनोसिस भी हो सकता है। और क्या वहाँ पे उसके जब भी वो वहाँ पे कफ करेगा तो उसके साथ में ब्लड भी आ सकता है, ल्यूकोसाइट्स भी वहाँ पे ज़्यादा उनका वहाँ पे रेट बढ़ सकता है, और जो पेशेंट उसका वेट भी डिक्रीज हो सकता है। इस तरह से जो ये वाली स्टेज होती है वो बहुत ही सीवियर स्टेज होती है, इसमें ट्रीटमेंट ले लेना चाहिए। अगर ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं तो पेशेंट की कंडीशन बहुत ही सीवियर हो जाती है, जिसकी वजह से उसकी डेथ भी हो सकती है। अगर वो ट्रीटमेंट ले लेता है तो उसका जो इलाज है, ट्रीटमेंट है, वो 2 to 3 वीक्स में कंप्लीट हो जाता है और पेशेंट बिल्कुल ठीक हो जाता है। अगर उसका ट्रीटमेंट नहीं मिलता है, देखो अगर ट्रीटमेंट मिलता है तो उसको फिर से क्या, जो यहाँ पे सीवियरनेस हुई थी वो क्या फिर से वहाँ स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। और अगर माइल्ड होने में क्या, वही फिर से उसको क्या माइल्ड वहाँ पे कफ होएगी, और माइल्ड लो ग्रेड वहाँ पे फीवर होगा, ठीक है। यहाँ पे ये माइल्ड वाले ही सिम्टम्स आएंगे, लेकिन अगर उसको ट्रीटमेंट नहीं मिलता है तो उसके सिम्टम्स और भी ज़्यादा अक्कर हो जाएंगे, ठीक है। और जो ये इन्फेक्शन है वो उसको ऐसे ही रहेगा, और जिसकी वजह से पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। उसके बाद है इसके पैथोजेनेसिस, यानी कि इसकी पैथोलॉजी क्या है। सबसे पहले तो जो बैक्टीरिया होता है बोर्डेटिला पर्टुसिस, वो
बॉडी के अंदर एंट्री करता है और बॉडी के अंदर एंट्री करने के बाद वहाँ पे अपने टॉक्सिन्स को प्रोड्यूस करता है। टॉक्सिन्स को प्रोड्यूस करके वहाँ पे क्या हमारे जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है, नेजोफेरिंक्स एरिया और ब्रोंक्यूल्स, वहाँ पे अपना इफेक्ट वहाँ पे करना स्टार्ट कर देता है, वहाँ पे कॉलोनी बनाना स्टार्ट कर देता है। सबसे पहले तो बैक्टीरिया एंटर करता है, उसके बाद टॉक्सिन्स को प्रोड्यूस करता है और टॉक्सिन्स को फिर प्रोड्यूस करने के बाद वहाँ पे अपनी मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट रहती है उसकी, ठीक है। इस तरह से वहाँ पे फिर जो रेस्पिरेटरी एरिया है वहाँ पे म्यूकोजा मेम्ब्रेन है और वहाँ पे म्यूकोजा मेम्ब्रेन में सिक्रेशंस उसके अपीयर होंगी और पेशेंट को कफ होगी, ठीक है, सीवियर कफ होगी। और वहाँ पे जो लोकल एपिथेलियम है, लेयर है, वहाँ पे वो डैमेज होने स्टार्ट हो जाएगी और इस तरह से सिम्टम्स उसके अक्कर होने स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि कफ उसको सीवियर होंगे। और जब भी वो सांस लेगा यानी कि इनहेलेशन करेगा तो उस टाइम पे उसको वूपिंग साउंड का प्रोडक्शन होगा और इस तरह से पर्टुसिस डिजीज अक्कर होती है। एक बार और बता देती हूँ, जो पॉजिटिव एजेंट होता है वो बॉडी के अंदर एंट्री करता है, वहाँ पे जाने के बाद अपने टॉक्सिन्स को प्रोड्यूस करता है और वहाँ पे जाके फिर क्या पैथोलॉजिकल चेंजेस अकर करता है, यानी कि अपने मल्टीप्लिकेशन कर देता है और जो म्यूकोजा मेम्ब्रेन होती है उसको अफेक्ट करना स्टार्ट कर देता है। म्यूकोजा मेम्ब्रेन में इन्फ्लेमेशन अकर हो जाती है, वहाँ पे सिक्रेशंस अपीयर होने लग जाते हैं और एपिथेलियम लेयर डैमेज होने स्टार्ट हो जाती है और सिम्टम्स अकर होने लग जाते हैं, यानी कि उसको वहाँ पे बहुत ही सीवियर कंडीशन में वहाँ पे कफ होगी और वूपिंग साउंड्स वहाँ पे प्रोडक्शन होगा, जिसकी वजह से वहाँ पे पर्टुसिस डिजीज अक्कर होती है। उसके बाद इसके हम प्रिवेंशन किस तरीके से कर सकते हैं, कैसे इसको कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे पहली बात तो जो गवर्नमेंट है उसने इसके लिए इम्यूनाइजेशन शेड्यूल तैयार कर रखा है, क्योंकि ये एक एंडेमिक डिजीज है, ये मोस्टली विंटर और स्प्रिंग सीजन में मोस्टली अक्कर होती है, इसलिए जो गवर्नमेंट है उसने पहले ही इसका ट्रीटमेंट पहले ही अप्लाई कर रखा है, ठीक है। तो उसके लिए उन्होंने एक्टिव इम्यूनाइजेशन दे रखा है, जिसकी वजह से हर एक व्यक्ति पर्टुसिस से बच सकता है। जिसकी वैक्सीन वो क्या है, डीपीटी वैक्सीन होती है, यानी कि 3 in 1 ये डोज हमें मिलती है। इसको 0.5 ml दिया जाता है इंट्रामस्कुलर और 5 डोजेज के अंदर इसको दिया जाता है। क्या है, डीपीटी वैक्सीन के थ्रू ये हमें मिलती है। 0.5 ml डोज हमें मिलती है और इंट्रामस्कुलर दी जाती है और इसको 5 डोजेज के अंदर दिया जाता है, 1 2 3 4 5, ठीक है। जो इसके फर्स्ट 3 डोज होते हैं वो क्या क्या है, जो फर्स्ट डोज होती है इसके सबसे पहले वो 6 वीक पे दी जाती है बच्चों को, ठीक है। उसके बाद सेकंड डोज 10 वीक्स पे, थर्ड डोज 14 वीक्स पे। जो चिल्ड्रन होते हैं यानी कि जो न्यूनेट्स होते हैं उनको क्या है ये डोज दी जाती है। उसके बाद है जो डीपीटी का फिर क्या बूस्टर दिया जाता है, बूस्टर कब दिया जाता है 16 to 18 मंथ्स पे और उसके बाद सेकंड बूस्टर कब दिया जाता है 5 ईयर्स पे। एक बार और मैं बता देती हूँ, इसका डीपीटी जो फर्स्ट डोज होती है वो 6 वीक्स पे दी जाती है। उसके बाद उसकी जो सेकंड डोज होती है वो 10 वीक्स पे दी जाती है। उसके बाद थर्ड डोज 14 वीक्स पे। उसके बाद इसका बूस्टर दिया जाता है, बूस्टर 16 to 18 मंथ्स पे। उसके बाद सेकंड बूस्टर 5 ईयर्स पे। उसके बाद इसके ये तो था इम्यूनाइजेशन शेड्यूल। अब ये कफ अगर हो जाती है तो इसका ट्रीटमेंट और दूसरा क्या है, उसके अंदर कुछ एंटीबायोटिक्स दी जाती है, क्योंकि ये बैक्टीरिया से होने वाली डिजीज है और बैक्टीरिया से लड़ने के लिए वहाँ पे एंटीबायोटिक्स का यूज किया जाता है। तो यहाँ पे जो एंटीबायोटिक्स है वो क्या है, एरिथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन और क्लैरिथ्रोमाइसिन। एजिथ्रो और क्लैरिथ्रोमाइसिन। माइसिन का मीनिंग क्या है, वो एंटीबायोटिक्स हैं। यहाँ पे मैंने आपको डीपीटी का इंजेक्शन दिखा रखा है, यानी कि डोज दिखा रखे। इसमें क्या डीपीटी का मतलब क्या, डी से डिप्थीरिया, पी से पर्टुसिस और हम क्या पढ़ रहे हैं पर्टुसिस, और टी से टेटनस, यानी कि 3 in 1, यानी कि एक डोज के अंदर 3 इम्यूनाइजेशन शेड्यूल से हमें 3 एक तरह से क्या 3 डोज से 3 वहाँ पे डिजीज से हमें ये बचाती है। उसके बाद है यहाँ पे मैंने जो आपको एंटीबायोटिक्स दिखाई थी वो क्या क्या थी, एरिथ्रोमाइसिन हमें कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं और एजिथ्रोमाइसिन इस तरह से, ठीक है। उसके बाद जो है क्लैरिथ्रोमाइसिन, ये क्लैरिथ्रोमाइसिन होते हैं, ये मोस्टली हम कब देते हैं जब पर्टुसिस अक्कर होती है, यानी कि जब वूपिंग कफ होती है तो उस टाइम पे मोस्टली ये वाली ही हम टैबलेट्स का यूज करते हैं, इन्हें हम का यूज हम करते हैं। उसके बाद है हेल्थ एजुकेशन करेंगे हम वहाँ पे, अगर कोई भी पर्सन है उसको क्या क्या गाइड करेंगे कि वो अपने आप को इससे बचा सकते हैं। हम वहाँ पे अगर कोई वहाँ पे कोई पेशेंट है तो हम उनको बोलेंगे कि वो जो पेशेंट है उसके कांटेक्ट में कम से कम वहाँ पे जाया जाए, ठीक है। और जो भी पेशेंट है उसको हम वहाँ पे आइसोलेट करके रखेंगे। वहाँ पे हम रेस्ट्रिक्शंस लगा देंगे कि कोई भी उनसे आके ना मिले, सिर्फ 1 या 2 व्यक्ति ही उनसे आके, और उनका टाइम पीरियड रख देते हैं। अगर कोई उसके रिलेटिव हैं तो वो उनसे आके मिल सकते हैं, लेकिन वो पूरे प्रिकॉशंस के साथ में
उनसे मिलेंगे। अगर कोई स्कूली बच्चा, प्री स्कूल बच्चा या फिर चिल्ड्रंस है तो उनको चाइल्ड केयर सेंटर्स में रखेंगे ताकि जो दूसरे बच्चे हैं उनको वहाँ पे बचाया जा सके। और जो पेशेंट है उसका रेगुलर चेकअप करेंगे। और प्रेग्नेंट वुमेन अगर है तो उसको हम एजुकेट करेंगे कि वो ऐसे पेशेंट से दूर रहे। और जो भी वहाँ पे व्यक्ति है उसका एक्टिव इम्यूनाइजेशन करेंगे। अगर बच्चा है, हर एक के लिए डीपीटी का इम्यूनाइजेशन करवाया जाता है ताकि इन डिजीज से वो वहाँ पे बचा जा सके। इसलिए वहाँ पे हम प्रॉपर तरीके से एक्टिव इम्यूनाइजेशन करवाएंगे ताकि इस जैसी बीमारियों से वहाँ पे हम अपने आप को बचा सकें। उसके बाद इसका कंक्लूजन क्या निकलता है, पर्टूसिस का कंक्लूजन क्या निकलता है। जैसे हमने ये अभी टॉपिक पढ़ा है तो इससे हमें क्या मिलता है कि जो पर्टूसिस होती है यानी कि वूपिंग कफ होती है वो एक रेस्पिरेटरी म्यूकस मेम्ब्रेन की डिजीज होती है। क्या होती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट एरिया की एक डिजीज होती है जिसमें म्यूकस मेम्ब्रेन अफेक्टेड होती है। ये किसके कारण होती है, बोर्डेरिला पर्टूसिस बैक्टीरिया की वजह से। इसके नाम पे इसका नाम पर्टूसिस रखा गया है। ये मोस्टली 3 to 5 ईयर्स के जो बच्चे होते हैं उनको ज़्यादा मोस्टली अफेक्ट करती है। और इससे हम कैसे अपने आप को प्रिवेंट कर सकते हैं, एक्टिव इम्यूनाइजेशन के द्वारा। जो इम्यूनाइजेशन दिया जाता है वो क्या होता है, डीपीटी वैक्सीन का इम्यूनाइजेशन दिया जाता है। और कुछ एंटीबायोटिक्स भी मैंने आपको अभी बताई थी। इसलिए अगर कभी भी कोई भी सिम्टम अगर इस डिजीज़ का अकर होता तो उसी टाइम पे हमें डॉक्टर से वहाँ पे ट्रीटमेंट करवा लेना चाहिए और अपनी केयर को फॉलो अप करता रहना चाहिए।